नमस्कार किसान भाइयों। चना में पानी चल रहा है। ये 3 दिन हुए हैं इसको चना की बुआई किए हुए। आधे बीघा में चना लगा हुआ है। ये विशाल चना है। कितने चना कितना लगाया होगा इसमें हैं? आधा बीघा में कितने केजी? 5 किलो? हाँ 10 किलो। अच्छा 10 किलो चना लगा हुआ है इसमें। और इसका अभी पानी फर्स्ट पानी दे दिया है। 8 से 10 दिन में इसका जर्मिनेशन दिखने लगेगा। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें, सब्सक्राइब भी जरूर